What's up, University? Jagas ya bakwas. Thank you so much for joining us. And if you're watching us on YouTube, then I might say कि ये मेरी nose ring वाली look कैसे लग रही है आपको? अगर आप सिर्फ audio पर सुन रहे हैं तो शायद आप देख नहीं सकते. लेकिन you know I have somebody who's a steady guinea pig on my show every week. तो मैं उनको पूछ सकती हूँ क्या लगता है आपको सचिन कलबाग कैसा लग रहा है ये nose ring? देखिए मैं आपको आपके फैशन सेंस या फिर आपके क्लास को मैच नहीं कर सकता. मैं तो एक सिंपल टी शर्ट या शर्ट पहन के आ जाता हूँ एंड माई वाइफ इज लाइक यू नो यू आर गोइंग इन अ शो विद रोहिणी, एटलीस्ट कुछ फेस पे कुछ यू नो अपना ऑयल तो फेस का ऑयल तो निकालो. यू नो इट्स आई हैव स्टूप टू दैट लेवल नाउ. सो माई वाइफ इज कम्प्लीटली यू नो अपसेट विद मी. लेकिन you know there is no way I can match, so I said I'm going to give up. Mujhe kuch nahi karna. I can't match up to your voice, can't match up to your look. So but you're looking lovely. I mean it is absolutely suiting your personality, or you know it adds a little dimension to the video. I mean in the sense that while we are not taking away the seriousness of what we do, but you know a little bit of you know difference after 75 episodes, you know, hopefully it should work. Could we express ourselves exactly jaise ki aapne kaha ki 75 episode ho chuke hain, and could we actually just talk about what we're feeling, you know? Uske liye utna time nahi milta because fake news itni hai ki main bas wait karti hu ki har hafte Sachin Kalbaag ke sath main kab zoom par jaungi, because itne sare stories hain and you are in the middle of that news churn, right? हर रोज आपको ये स्टोरीज आती हैं, आपको गेस करना पड़ता है या वेरीफाई करना पड़ता है, यू नो वेदर ऑर नॉट दिस इज न्यूज वर्थी, वेदर ऑर नॉट दिस इज ट्रू इन फर्स्ट प्लेस. एंड आई नो इट्स एग्जॉस्टिंग सचिन, बिकॉज व्हाट यू डू ऑन अ डेली बेसिस आप यहाँ पर भी कर रहे हैं, बट आई थिंक इट्स अ ग्रेट विंडो. सो विद दैट ऑफ कोर्स वेलकम टू यर अनदर एपिसोड ऑफ व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी झकास या बकवास. हर हफ्ते हम व्हाट्सएप्स या फिर ट्विटर या इंस्टाग्राम या जितनी भी सोशल मीडिया चैनल्स हैं उन पर एक नजर रखते हैं और देखते हैं कि क्या बोल रही है पब्लिक. खास करके अगर वो ट्वीट वायरल जाए, अगर बहुत सारे लोग इसे शेयर करें, तो क्या ये वायरलिटी जो है ये एक सच जगह से आ रही है या एक झूठ जगह से आ रही है? बेसिकली इज इट कमिंग फ्रॉम अ ट्रू प्लेस, सच जगह. इट्स माय लिटरल ट्रांसलेशन फ्रॉम इंग्लिश टू हिंदी. बट टुडे बिफोर वी गेट इनटू आवर स्टोरी, आई मस्ट से द लास्ट कपल ऑफ डेज हैव बीन रियली हार्ड, you know, for a lot of people living in our country, because pehli baar ke liye, you know, maybe in the history of our country, we are questioning a lot of things jo hum, you know, taken for granted kar rahe the. Like for example, agar aap ek certain community se belong karte hain, to us community ke symbols aap pehente hain, you identify with them, and you could wear those symbols to work, you could wear the symbols to religious or to places of education, like educational institutes. Lekin is par kaafi vivad hua hai, and while the Supreme Court has already announced its judgment, right? Sachin, that was the last I heard of it. Ki Supreme Court ne apna judgment de diya. What happened in the meantime was there were so many chote chote stories, you know, to add fuel to the fire. So I just want to zoom out a little bit and say ki waise bhi mahol kafi hauri se tanavdayak tha. Okay, log waise bhi bahut sari cheezon ko question kar rahe the. Log apne khud ke religious leaning ko question karne lage ki agar ye mere saath hota तो क्या मैं ठीक होता है इस बात से. सो पीपल हैव बीन थिंकिंग, पीपल हैव बीन फोर्स्ड टू थिंक रादर एंड गिव ओपिनियन. और इसके बीच में आई रेड अ ट्वीट, ओके, और इस ट्वीट ने कहा था कि देखिए ऐसी नौबत आ गई है हमारे देश में कि अब तो तिरंगा को भी रिप्लेस कर दिया गया है एक सर्टन यू नो कलर के फ्लैग के साथ. एंड दिस वॉज यू नो अ ट्वीट पुट आउट बाय अ लीडर ऑफ पोलिटिकल पार्टी. The situation in some Karnataka institutions have gone so out of hand that in one case, the national flag was replaced by a saffron flag. I think affected institutions should be closed for a week to restore law and order. Teaching can continue online. Let me tell you one thing, Sachin. JNU, okay? JNU ki baat jab se kuch saal pehle se chidi, par hamesha se, you know, educational institutions, the youth of the country, have always been this sort of, you know, choti si ek jagah hoti hai jahan par protest shuru hote hain, phootte hain, unrest phootta hai, because students at some level have nothing to lose and have everything to lose, right? They've got their whole future in front of them. So just wanted to, you know, say that to you before we get into the story. Let's talk about this tweet in particular. Kya ye tweet, okay,
सच था, वॉज द न्यूज इन दिस ट्वीट इवन रियल? इससे शुरू करते हैं। नहीं, ये देखिए काफी सारे ऑनलाइन फैक्ट चेकर्स ने इसको इसको पता किया, हमारे रिपोर्टर ने भी उसको पता किया। आप अपनी स्क्रीन पर बूम लाइव जो एक बहुत ही बेहतरीन फैक्ट चेकिंग वेबसाइट है वहां पे आप देख रही हैं। देखिए वहां पर यू नो द ओनली वे टू चेक दीज थिंग्स इज कि अगर आप वहां पे ग्राउंड पे जाएं या फिर जो ग्राउंड पे हैं जो रिलायबल कोई सोर्स है वहां पर उससे बात करें। इस गहमा गहमी में होता क्या है कि चुनावी माहौल है, चुनावी जोश है, उसके बीच जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं वो कुछ भी कह के निकल सकते हैं, लेकिन जो अफेक्ट होते हैं वो आप और मैं, हम जैसे कॉमन पर्सन्स जिनको इस फायरिंग लाइन के बीच में आना पड़ता है, क्योंकि वी आर इन द मिडल ऑफ ऑल ऑफ दिस। तो ये जब न्यूज आई, ये जब ट्वीट देखा लोगों ने, और क्योंकि ये जो लीडर हैं वो काफी बड़े लीडर हैं कर्नाटका के, तो उनका ट्वीट जो है इमीडिएटली वायरल हो गया और बहुत सारे लोगों ने उसको कोट ट्वीट करके अपने व्हाट्सएप ग्रुप में फैला दिया, ट्विटर पे फैला दिया, फेसबुक पे फैला दिया। तो ये विद इन अ फ्यू मिनट्स ये एक नैरेटिव बन गया कि वहां पे इंडियन फ्लैग था और उसको उतार कर वहां पे सैफरन फ्लैग लगाया गया है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ है। काफी सारे वेबसाइट्स ने इसको फैक्ट चेक किया और पता लगाया कि वहां पर इंडियन फ्लैग था ही नहीं, वहां पे एक पोल जरूर था और वहां पे जाके ये जो एक्टिविस्ट कहिए, प्रोटेस्टर्स कहिए या फिर गुंडे कहिए, जो भी है, अलग अलग पॉलिटिकल आइडियोलॉजी के लोग अलग अलग तरह से इनको डिस्क्राइब कर रहे हैं, तो वहां पे जाके लोगों ने उसको रिप्लेस किया सैफरन फ्लैग्स। तो ये जो एक इम्पॉर्टेंट डिफ्रेंसिएशन है सोशल मीडिया में और ट्रेडिशनल मीडिया में, ये है कि अगर आप सोशल मीडिया में बिलोंग करते हैं और आपका ट्रेडिशनल मीडिया से कोई लेना देना नहीं है या फिर आपका कोई सोर्स नहीं, तो आप वेट कीजिए बिफोर मेकिंग इट वायरल, और एटलीस्ट आस्क यू नो रिस्पॉन्सिबल जर्नलिस्ट और रिस्पॉन्सिबल फैक्ट चेकर्स कि ये सही है या नहीं। क्योंकि अभी हुआ क्या है कि ऑलरेडी माहौल इतना तनावपूर्ण है पूरे कर्नाटका में और जहां पर भी चुनाव हो रहे हैं वहां पर, कि थोड़ी सी भी एक छोटी सी चिंगारी भी आग लगा सकती है। तो धीरे मतलब जितने भी पॉलिटिकल लीडर्स हैं उनको तो और भी इस पर केयरफुल होना चाहिए, क्योंकि विदाउट एनी यू नो विदाउट एनी फैक्ट चेकिंग, विदाउट एनी कंफर्मेशन, विदाउट एनी वेरिफिकेशन, अगर हमने सीधे ही इनको बता दिया लोगों को कि ये सही है और मैं जो बोल रहा हूँ वो सही है, और शायद ऑन द ग्राउंड जो रियलिटी वो अलग बात है, तो बहुत ही बुरा हो सकता है। देखिए इंडिया इज नो स्ट्रेंजर टू राइट्स एंड सर्टनली नॉट कम्युनल राइट्स। तो अगर ये एक एक जैसे मैंने कहा एक चिंगारी वहां पर लगा दी किसी ने और एक जंगल फायर फॉरेस्ट फायर शुरू हो गया, तो आप किसको रिस्पॉन्सिबल रखे ठहराएंगे? कौन इसके ऊपर अकाउंटेबल है? लोगों की जाने जाएंगी, लोगों के घर जला दिए जाएंगे, लोगों के अपना जो जीवन है वो अस्त व्यस्त हो सकता है और हुआ है पहले। तो मुझे गुस्सा इस बात का आता है कि जो रिस्पॉन्सिबल लीडर्स हैं, जो भी आपकी आइडियोलॉजी हो, अगर आप राइट विंग से हो, लेफ्ट विंग से हो, लिबरल हो, सेंट्रिस्ट हो, मुस्लिम हो, हिंदू हो, सिख हो, ईसाई हो, आई डोंट केयर, इफ यू डोंट से द ट्रूथ ऑन सोशल मीडिया, स्पेशली जब आप रिस्पॉन्सिबल पोजिशन से बात कर रहे हो, तो बहुत ही डिफिकल्ट है उसको उसके बाद कंट्रोल करना। बिल्कुल, क्योंकि यू नो कॉमन पर्सन को देखे, रायट्स सोशल मीडिया के पहले भी होते थे, ऐसा नहीं है कि रायट्स कभी हुए नहीं थे और सोशल मीडिया यू नो जनरेशन में ही रायट्स होंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। रायट्स हुए प्री इंडिपेंडेंस टाइम में भी हुए थे, उसके बाद भी हुए हैं, 1980s 1990s टेक्नोलॉजी के आने के बाद और भी शायद हुए हैं, लेकिन अगर हम इसको कंट्रोल नहीं करें तो इसके जो कॉन्सिक्वेंसेस हैं, इनके जो यू नो मैनिफेस्टेशंस हैं, रैमिफिकेशंस हैं, वो काफी खराब हो सकते हैं हमारे समाज के। यू नो व्हिच ब्रिंग्स मी टू अ क्वेश्चन सचिन, यू नो एज पीपल इन द मीडिया, ओके, एंड मीडिया में आई वुड से दैट इट्स हार्ड टू पेंट ऑल द मीडिया पीपल विद द सेम ब्रश,
बहुत मुश्किल होता है. सो एंड इट्स हार्ड टू से दैट वन इज बेटर देन द अदर, ये हम अपने बारे में भी नहीं कह सकते, यू नो, बिकॉज कॉन्स्टेंटली आई मीन वी आर नॉट दोज पीपल, राइट. लेकिन मैं ये जानती हूँ कि मीडिया में एंट्री या कदम रखने से पहले एक छोटी सी फॉर्मल ट्रेनिंग तो दी जाती है कि एज अ रेडियो जॉकी हमसे कहा जाता है कि आप सेक्स, पॉलिटिक्स, रिलीजन की बातें नहीं कर सकते. ऑफकोर्स हम पॉडकास्ट पर बातें कर रहे हैं एंड आई एम ग्लैड दैट आई हैव दिस अपॉर्चुनिटी टू टॉक ऑन दिस पॉडकास्ट, बिकॉज कभी कभी यू नो अनलेस यू आर इन्वेस्टेड कम्प्लीटली इन द स्टोरी यू डोंट नो ऑल साइड्स. और एज अ रेडियो प्रेजेंटर हमें शायद बहुत सारे फैक्ट्स नहीं पता है, पता होता है मोटा मोटा कि क्या चल रहा है, बट अनलेस आई रियली इन्वेस्ट माई सेल्फ इन दैट रिसर्च आई डोंट थिंक आई कम फ्रॉम अ पोजिशन ऑफ यू नो नॉलेज. एंड द डेंजर इज दैट यू कुड से समथिंग इनकरेक्ट, राइट. तो शायद इसी वजह से, क्योंकि हमारा एंटरटेनमेंट का मीडियम है, हमसे तो पहले ही आपको एंटरटेनमेंट में जितनी बात करनी है आप करो, एंड वो तो हम कर ही रहे हैं, बट सेक्स, पॉलिटिक्स, रिलीजन आर थ्री एरियाज दैट वी डोंट टॉक अबाउट इन मेनस्ट्रीम ट्रेडिशनल मीडिया. हमें ये ट्रेनिंग दी जाती है एज अ रिपोर्टर. ऑफकोर्स आपसे कहा जाता है कि आपको यू नो यू हैव टू प्रेजेंट ऑल साइड्स, ओके, यू कांट हैव ओनली अ वन साइडेड ओपिनियन, वरना वो एक ऑप-एड है या फिर एक ओपिनियन कॉलम है. अगर आप न्यूज प्रेजेंट कर रहे हैं, यू नो, एंड आई एम सो सैड आई एम सेइंग दिस बिकॉज़ दैट्स व्हाट इट्स सपोज्ड टू बी, और हमारे देश में न्यूज ऐसा नहीं रहा है. मुझे जानना है कि एज समवन इन दीज पोजीशंस, पॉलिटिकल लीडर्स, यू नो, अगर आप एक पार्टी का हिस्सा हैं, ड्रॉइंग फ्रॉम दिस एग्जाम्पल, क्या पॉलिटिशियंस को ये मीडिया मैनेजर्स ये बताते नहीं है कि आपको ये नहीं करना चाहिए? आई मीन आई एम जस्ट क्यूरियस, डू दे इवन नो दैट व्हाट दे कैन डू, और डू दे डू इट बिकॉज यही तो करना है? इट्स द लैटर. देखिए, ऐसा नहीं है कि रिस्पॉन्सिबल पोजीशन में पॉलिटिशियंस को नहीं पता होता कि उनके उनके जो शब्द हैं वो कितने मायने रखते हैं और क्या इंपॉर्टेंस है उन शब्दों का. जब हम अखबार में किसी हेडलाइन को छापते हैं तो हमें पता होता है कि वो हेडलाइन एक बार छप गई और वो पेपर आपके डोरस्टेप पे आ गया तो हम उसको हेडलाइन को पीछे नहीं ले सकते. क्योंकि एक बार वो मतलब वो यू नो इट्स लाइक रिटन इन स्टोन, हम लोग उसको वापस नहीं कर सकते. तो जो एक प्रक्रिया होती है अखबार चलाने में, उसमें मल्टीपल लेयर्स होते हैं, मल्टीपल यू नो गेटकीपर्स होते हैं, यानी कि जो दरवान हम कहते हैं, हम खुद को एक दरवान समझते हैं जब हम न्यूज रूम में काम करते हैं, कि अगर हम गलतियों को अंदर जाने दें तो एक बार एक गलती गई तो हम वो उसको वापस नहीं ला सकते फिर से. तो इसीलिए जब कोई भी रिस्पॉन्सिबल पत्रकार जो है वो अपने आप को 10 बार पूछेगा या पूछेगी कि क्या ये मैं ट्वीट करूं, क्या ये फेसबुक में डालूं, क्या ये यूट्यूब पर डालूं, और उसके बाद अगर द आंसर इज नो, देन इवन इफ वो वेबसाइट वो ट्वीट से या फिर आपके यूट्यूब चैनल से आपको इतने हजारों लाखों लाइक्स आएंगे या फिर शेयर हो जाएंगे, वो आप पीछे ले सकते हैं एंड टू प्रिवेंट अ लार्जर कैटास्ट्रोफी में. सो लेकिन अभी हुआ क्या है, माहौल ऐसा है हमारे देश में, और ये हमारे देश में नहीं बहुत सारे देशों में ऐसा ही माहौल है कि पॉलिटिशियंस को पता है कि लोग ट्रिगर किससे होते हैं, यानी कि अगर मैं आपको एक पिंच कर दूं तो वो कहां पर पिंच करने से आपको सबसे ज्यादा एजिटेशन होगा, सबसे ज्यादा गुस्सा कब आएगा, तो ये उनको पता होता है. जैसे कोई बिजनेसमैन हो या बिजनेस वुमन हो, उनको पता होता है कि मैं पैसे कहां पर डालूं जहां पर मुझसे सबसे ज्यादा रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट आए. तो पॉलिटिशियंस को भी ये पता होता है कि मैं जब ट्वीट करूं तो कैसे ट्वीट करूं और किन शब्दों में ट्वीट करूं ताकि लोगों को उत्तेजित किया जाए या फिर यू नो प्रोत्साहित किया जाए कि वो ऐसे सोचें वैसे सोचें वगैरह. तो ये जो है वो चलता ही रहेगा, पॉलिटिशियंस से हम ज्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर सकते. लेकिन हम खुद एज अ सोसाइटी मे बी वी कैन टेक अ स्टेप बैक एंड से क्या ये आदमी या फिर ये औरत जो है वो सच बोल रही है, महिला हमें सच बोल रही है. ये पॉलिटिशियन जरूर है, इनको हमें सच बोलना चाहिए, लेकिन ये क्या सच बोल रहे हैं? देखिए 1950s में आपको याद होगा अकीरा कुरोसावा का एक बहुत ही बढ़िया मूवी आया था रोशमोन. तो रोशमोन में जो एक ही इंसिडेंट के 4 अलग अलग वर्जन आते हैं, और अगर आपको मैं पूछूं कि ये वर्जन में क्या सच्चाई थी तो आप कहेंगे नहीं आपके वर्जन में सच्चाई है, मैं कहूंगा नहीं मेरे वर्जन में सच्चाई है,
और कोई कहेगा कि उनके उनके जो उनका जो स्टेटमेंट है वो सच है, तो एक ही जो इंसिडेंट है वो अलग अलग पहलुओं, अलग अलग नजरिए से आप देख रहे हैं, तो अलग अलग बायसेस, अलग अलग यू नो नतीजे उसमें निकल सकते हैं और कंक्लूजन्स निकल सकते हैं। तो ये अगर ये जो स्पेसिफिक कम्युनिटी का जो एक पहनने का कपड़े पहनने का तरीका है या फिर उनकी जो एक उनका एक रिवाज है, तो अगर आप उनको उस तरह से नहीं देखेंगे, अगर आपके आइडियोलॉजिकल चश्मे से आप देखेंगे उनको, तो शायद आपको वो सही जवाब कभी भी नहीं मिलेगा बिल्कुल। तो और ये सिर्फ हिंदुओं और मुसलमानों का सवाल नहीं है, ये विद इन द कास्ट, विद इन हिंदूज देयर आर सो मेनी हंड्रेड्स ऑफ डिफरेंट कास्ट्स, विद इन मुस्लिम्स देयर आर सो मेनी डिफरेंट सेक्ट्स, विद इन क्रिश्चियनिटी देयर आर सो मेनी डिनोमिनेशंस, इतने सारे चर्चेस हैं, अलग अलग बिलीव्स हैं। तो ये जो अलग अलग बिलीव्स हैं, क्या एक दूसरे के साथ रहकर मिलजुल कर, देखिए हम आइडियली तो बोल सकते हैं कि यूनिटी इन डाइवर्सिटी, लेकिन क्या सच में हमारे देश में उतनी यूनिटी इन डाइवर्सिटी है? अरे हाँ बिल्कुल, यू नो क्या है, वो वही देश है जिसने हमें अमर अकबर एंथनी जैसी फिल्में दी, एंड आई ऑलवेज से दिस एग्जांपल एंड पीपल माइट से ये बहुत ही सिंपलिस्टिक तरीका है, बट नहीं, आई मीन वी ग्रू अप ओके यू नो रिवेलिंग। मुझे याद है कि ये जो यूनिटी इन डाइवर्सिटी के बारे में हम पढ़ा करते थे और हम इसे मानकर चलते थे, यू नो कि हम वही देश है जहाँ पर इतने सारे कौम के लोग एक साथ मिलकर रह सकते हैं, और इसी एकता को तोड़ने के लिए देयर विल बी इन्फ्लेमेटरी स्टेटमेंट्स, यानी कि चीजें बोली जाएंगी ताकि हम एक दूसरे के साथ ना रहें, एंड दैट इज अल्टीमेटली समथिंग दैट एज एन ऑडियंस, एज अ कंट्री, एज अ नेशन, हमें इससे बच के रहना है ओके। एंड आई नो इट्स हार्ड बिकॉज इट्स हार्ड टू कन्विंस पीपल, यू नो जब आप एक आइडियोलॉजी से आते हैं कि ये गलत है ओके, बट एट द सेम टाइम अपने लिए अगर कुछ करना हो तो आई कैन अंडरस्टैंड टू ईच जोन, लेकिन अगर आप किसी और की बातों से बहक रहे हैं या बहल रहे हैं, दैट इज समथिंग दैट यू नीड टू वरी अबाउट, क्योंकि वरना तो कोई भी आके कुछ भी बोल सकता है किसी के बारे में, यू नो वेयर इज द फैक्ट चेकिंग, अल्टीमेटली प्लीज फैक्ट्स को चेक कीजिए, और खास करके जब ट्वीट्स आप देखते हैं लोगों के, इट्स हार्ड यू नो सचिन, बिकॉज ऐसा जमाना आ गया कि कभी कभी सच भी झूठ लगता है, यू नो कभी कभी एक सच भी होता है और हम उससे कहते हैं नहीं यार दिस इज प्रोबेबली अ फेक ट्वीट, सो बट वी आर हियर टू हेल्प यू ओके। जितनी छोटी सी कैपेसिटी में हमें, छोटा सा पॉडकास्ट है हमारा, कुछ लोग सुनते हैं, बट जितने भी लोग सुन रहे हैं हमें, एट एनी पॉइंट इफ यू हैव अ क्वेश्चन, इफ यू हैव एन ओपिनियन, प्लीज डू राइट टू अस, आई एम रोटॉक्स ऑन ट्विटर, इंस्टाग्राम ROTALKS, एंड सचिन कलबाग इज ऑफ कोर्स सचिन कलबाग ऑन ट्विटर, सो प्लीज डू फॉलो हिम, एंड हम तक आपके सवाल एंड विचार, आई थिंक सवाल से ज्यादा विचार प्लीज भेजिएगा, बिकॉज आई थिंक फॉर द फर्स्ट टाइम आई एम रियली पैशनेटली वॉन्टिंग टू हियर वॉट आवर ऑडियंस हैज टू से, सो प्लीज डू दैट। और सचिन, एक और स्टोरी के लिए टाइम है आपके पास? बिल्कुल टाइम है, लेकिन मैं आपको एक अशोक चक्रधर जी, जो एक बहुत ही महान कवि है, उनकी एक कविता के 4 या 5 लाइनें सुनाना चाहता हूँ, जो शायद वो पहले स्टोरी से थोड़ा संबंध रखे। तो वो एक कविता में बात कर रहे हैं एक जंगल की, जहां पर शेर और बकरी एक दूसरे के सामने आते, शेर चुनाव के लिए खड़े हैं जंगल में, और शेर बकरी के सामने आता, और शेर बकरी के सामने आता तो ऑब्वियसली वो बकरी को मारकर खाना चाहता है, लेकिन उस दिन वो नहीं मारना चाहता उस बकरी से। तो उनका एक संवाद है बहुत बड़ा, मैं पूरी कविता तो नहीं कह पाऊंगा, उतना समय नहीं है हमारे पास, लेकिन अशोक चक्रधर जी कहते हैं, उनका संवाद होता है, उसके बाद कहते हैं, इतना कहकर शेर कर गया प्रस्थान, बकरी हैरान, बेटा ताज्जुब है, भला ये शेर किसी पर रहम खाने वाला है, लगता है जंगल में चुनाव आने वाला है। तो ये जो शेर भी जब बकरी को छोड़ देता है अपने चुनावी फायदे के लिए, तो क्यों नहीं पॉलिटिशियंस एक दूसरे को, मतलब एक दो कौमों को क्यों नहीं लड़ाएं, है ना? तो जब चुनाव नजदीक आते हैं तो आपको जो पॉलिटिशियंस हैं उनसे ज्यादा अवेयर होना चाहिए, उनसे ज्यादा आपको कंसर्न होना चाहिए कि क्या होने वाला है हमारे समाज में। तो अशोक चक्रधर जब आपका, आप YouTube गूगल पे इसको सर्च कर सकते हैं, जंगल में चुनाव आने वाला है, ये उनका उनकी उनकी कविता है। तो ये जो 4-5 लाइनें हैं मुझे हमेशा चुनाव के समय याद आते हैं कि यू नो
शेर बकरी को नहीं खा रहा है क्योंकि लगता है जंगल में चुनाव आने वाला है। योर पोएट डिडंट इवन नो इट, सचिन कलबा का शायराना अंदाज भी हमने देख लिया है। खुद लिखी नहीं है कविता। मैं पूरा दिन और कुछ नहीं करता, मैं सिर्फ पढ़ते रहता हूँ और कुछ नहीं करता। बहुत बढ़िया, व्हाट अ ब्यूटीफुल वे टू लिव योर लाइफ, सीकिंग नॉलेज, एंड आई थिंक दैट्स व्हाट्स अमेजिंग अबाउट दिस। चलिए आई विल मूव टू द लास्ट स्टोरी बिकॉज़ वी माइट रन आउट ऑफ टाइम। लेकिन अगर आपसे कोई कहे कि हम आपको कोई चीज फ्री देने वाले हैं, तो सचिन सबसे पहले आप क्या कहेंगे? कुछ भी मैं कहूँ, मैं आपको फ्री देना चाहती हूँ, ए मेरे पास एक नया एक यू नो टीवी आया है, डू यू वांट अ फ्री टीवी, क्या कहेंगे? देखिए, व्हेन इट इज टू गुड टू बी ट्रू इट इज यूजुअली नॉट ट्रू। तो अगर कोई भी आपको बताए या फिर आपको कोई प्रॉमिस करे, वादा करे कि मैं आपको मुफ्त में कुछ देने वाला हूं, तो आप बिल्कुल उसके ऊपर बिलीव ना करें। देखिए, इकोनॉमिक्स में, मैंने इकोनॉमिक्स पढ़ी है कॉलेज में मैथमेटिक्स के साथ, तो हमें पहले ही कोर्स में हमें पढ़ाया गया था कि देयर इज नो सच थिंग एज फ्री लंच। तो क्योंकि वो लंच आपको फ्री में मिलेगा जरूर, लेकिन कोई और उसको पैसे दे रहा है, यू नो समबडी एल्स इज पेइंग द प्राइस फॉर इट, सो और समबडी एल्स इज बेयरिंग द कॉस्ट, तो देयर इज नो सच थिंग एज फ्री लंच। तो अगर आप को कोई वादा कर रहा है कि कोई भी चीज आपको मुफ्त में दे रहे हैं, तो उसका अल्टीरियर मोटिव प्लीज पहले देख लीजिएगा। Alright, the story that we're getting to is exactly this, because just as Sachin said, there are no free lunches, there are definitely no free laptops, guys. Okay, एक message circulate हो रहा है social media पर, जिसके तहत कहा जा रहा है कि the Ministry of Education, अब देखिए Ministry of Education, and I do want to show you this as well, how that WhatsApp is doing the rounds, because एक Ministry of Education का यहाँ पर आप देख सकते हैं logo लगा हुआ है, okay, has a distribution scheme, okay, a schedule for laptops to be given out to families, okay, ताकि virtual learning, because कई सारे pandemic में बहुत सारे लोगों को घर से you know online classes करने पड़े थे कई सारे कक्षाओं में, so जाहिर सी बात है you know not everybody has laptops, not everybody has smartphones. जब आप school आते हैं, कमाल की बात ये होती है कि एक blackboard होता है या एक you know whiteboard होता है, एक marker या एक chalk होता था जब हम बड़े हो रहे थे, and that was in a beautiful way the democratization of education, you know. और मुझे अभी भी याद है सचिन कि मेरे डैड मेरे लिए जर्मनी से एक चमकता हुआ कंपस बॉक्स लेकर आए थे, ऐसे वाला ठक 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 वाला, यू नो जब आप प्रेस करते तो ठक करके वो खुलता, और मैं बड़े ही चाव से ही अपने स्कूल लेकर गई थी, और मेरे टीचर ने कहा प्लीज अपना कंपस बॉक्स लेके आप बाहर जाइए, क्योंकि मैंने ऑब्वियसली बहुत बार वो बटन दबाए, और फिर अगले दिन से उन्होंने कहा ये कंपस बॉक्स आप लेकर नहीं आएंगे, और मुझे बहुत बुरा लगा था उस टाइम पर, मुझे याद है, क्योंकि अगर कोई लाया है चीज वो शो ऑफ की जो पहले चीजें होती है व्हेन यू लर्न हाउ टू शो ऑफ इज इन योर स्कूल, एंड स्कूल एक ऐसी जगह है जहां पर वो चाहते हैं कि कोई शो ऑफ ना कर पाए, यू नो, ताकि सब एक समान रहकर एक दूसरे के साथ लेकर, इट्स इंटरेस्टिंग हाउ वी स्टार्टेड विद एन एजुकेशन स्टोरी एंड वी आर स्टिल टॉकिंग अबाउट एजुकेशन टुडे ऑन आवर पॉडकास्ट, क्योंकि स्कूल इज अ लेवलर और इट्स सपोज टू बी अ लेवलर, इसीलिए वो कहते हैं कि सबको एक जैसे दिखना चाहिए, एक जैसे यू नो व्हाटएवर, लेकिन अब घर के माहौल में ऐसा नहीं है, क्योंकि द रियलिटी इज व्हेन यू गो बैक होम शायद आपके पास वो कटिंग एज टेक्नोलॉजी ना हो। आई ग्रू अप माय एंटायर कॉलेज लाइफ नॉट हैविंग अ लैपटॉप, यू नो, क्योंकि मैं जब मैं कॉलेज में थी मैं लाइब्रेरी जाती थी, यू नो, और मैं अपने नोट्स बनाती थी, बट देयर वर यू नो स्टूडेंट्स इन माय क्लास हु वर ऑन यू नो, इनको बस गूगल करके सारी चीजें मिल जाती, मुझे नहीं मिलता। एंड ऐसे माहौल में जब आप जानते हैं, द रीजन आई एम सेइंग ऑल दिस इज बिकॉज यू नो एवरीवन इज वल्नरेबल, खास करके एक पैंडेमिक में आपको लगता है कि आपके पास अगर एक लैपटॉप होता तो कितना अच्छा होता, अगर मेरे पास एक टैबलेट होता तो कितना अच्छा होता। तो ऐसा जब एक मैसेज आता है कि मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन आपको फ्री लैपटॉप दे रही है, कोई मतलब एक वीक मोमेंट में उसे क्लिक कर सकता है, देयर इज एक्चुअली अ लिंक दैट सेज रजिस्टर करने के लिए, आप इस लिंक पर क्लिक करें, उसके बाद ऑफकोर्स you figure out that you're being scammed, okay? जहाँ पर obviously फिर आपको आपसे पैसे ऐंठते लोग वगैरह वगैरह। So now the PIB, you know, which is the Press Information Bureau, has actually put out a tweet saying social media पर शेयर किए जा रहे संदेश के दावा कर रहे हैं कि COVID-19 के कारण Educational Ministry of India सभी लोगों को मुफ्त लैपटॉप प्रदान करेगी। ये दावा फर्जी है, okay? It's the PIB fact check. भारत सरकार ने ऐसे कोई घोषणा नहीं की है।
जो घोषणा है कि वो भी नहीं आए हैं अब तक, तो ये तो डेफिनेटली इट्स नॉट देयर. ऐसे यू नो सिचुएशन में आप प्लीज अपनी व्यक्तिगत जानकारी किसी को ना दें. सो अगेन वी हैव स्पोकन अबाउट दीज स्कैम्स इन द पास्ट, बट द रीजन आई वांटेड टू टॉक अबाउट दिस इज बिकॉज आई वांटेड टू टॉक अबाउट हमारी वल्नरेबिलिटी को कैसे लोग फायदा उठाते हैं वल्नरेबिलिटी का. सो प्लीज अंडरस्टैंड आपको कोई फ्री लैपटॉप नहीं दे रहा है. सचिन, 2 सालों में आपने देखा होगा कि जो एक आमदनी की जो गैप है वो बहुत ही बढ़ती जा रही है. यानी गरीब जो है वो गरीब और हो रहे हैं और अमीर जो है वो अमीर और, जो इनकम डिस्पैरिटी है वो काफी वाइड हो चुकी है. अब हुआ क्या है कि जितने भी बिलो द पॉवर्टी लाइन हो या फिर वर्किंग क्लास के लोग हो, उनको काफी फाइनेंशियल ट्रबल्स देखने पड़े हैं पिछले 2-2.5 सालों में. तो ये जो हुआ है उसके वजह से घर में जो माहौल है ऑनलाइन एजुकेशन का वो सबसे ज्यादा अफेक्ट हुआ है. देखिए, एक अगर आपके पास मोबाइल फोन है या फिर लैपटॉप है, अगर आप अपर मिडिल क्लास या यू नो उससे भी ऊपर वाले इनकम ब्रैकेट में हैं तो आपके पास शायद 2 लैपटॉप हो सकते हैं, 3-4 मोबाइल फोन हो सकते हैं. लेकिन आपके घर में जो काम कर रहे हैं, डोमेस्टिक हेल्प हो या कोई यू नो स्त्री का काम कर रहा हो या फिर सिक्योरिटी गार्ड हो, तो ये जो लोग होते हैं जिनकी आमदनी उतनी नहीं होती तो वो क्या कर रहे हैं अपने बच्चों के लिए. तो ये आप 2 मिनट के लिए सोच सकते हैं कि कितने लोग ये मैसेज से वल्नरेबल हो गए थे और लोगों ने उसके पर शायद क्लिक किया क्योंकि उनको लगा कि शायद सच में हमें एक मुफ्त में मिलेगा. हमारे काफी सारे मैंने, मेरी पत्नी ने, हमारे रिश्तेदारों ने अपने पुराने जितने भी मोबाइल फोन थे, इनफैक्ट हमने नए मोबाइल फोन खरीद के अपने डोमेस्टिक हेल्प के बच्चों को दिए क्योंकि उनके पास ना केवल फोन खरीदने के पैसे थे लेकिन उसके बाद फोन खरीदने के बाद ऑनलाइन एजुकेशन के लिए जो आपको 4G या वाईफाई की जरूरत है वो भी कौन पैसे पे करेगा क्योंकि उसकी उसके जो उसके जो दाम है वो अलग है, ऊपर से देने पड़ते हैं. तो ये आप कैसे आप अपना जीवन बिता सकते हैं. तो द चॉइस लिटरली वॉज कि अगर आप खाना चाहेंगे या फिर आप ऑनलाइन एजुकेशन पे अपना वाईफाई का खर्चा उठाना चाहेंगे. सो पीपल हैव टू फेस दिस काइंड ऑफ अ डायलेमा. तो इसके वजह से ये वल्नरेबिलिटी और भी बढ़ जाती है. जो आपने वल्नरेबिलिटी कहा वो और भी बढ़ जाती है क्योंकि लोग कहते हैं कि यार मेरे पास वैसे भी पैसे कम है, क्या मैं इस पर क्लिक करके एटलीस्ट मेरे बच्चों के लिए. और मुझे ये सोच सोच के कभी कभी रोना भी आ जाता है कि लोग गरीबों को और भी वल्नरेबल बनाकर उनसे पैसे ऐंठने की कोशिश कर रहे हैं. बिल्कुल, क्योंकि वो वैसे भी उनके पास पैसे नहीं है और ये अपना OTP लेकर या फिर पर्सनल पैन या फिर यू नो क्रेडिट कार्ड नंबर या फिर बैंक अकाउंट स्टेटमेंट जो भी है निकाल कर आपके पैसे निकाल रहे हैं. तो मुझे गुस्सा भी आता है और रोना भी आता है इस बात कि लोग किस हद तक नीचे गिर रहे हैं इस पैंडेमिक की वजह से कि यू नो गरीब लोग और भी गरीब हो रहे हैं और जो अमीर है उनको ज्यादा फर्क नहीं पड़ता इस स्कैम से, लेकिन जो हमारे यू नो इकोनॉमिकली लोअर स्ट्रेटा के जो लोग हैं उनको हम किस हद तक हेल्प करें, किस हद तक अवेयर बनाएं कि इस जैसे लिंक पर आप क्लिक ना करें क्योंकि आप ही के पैसे जाने वाले हैं. एंड आई थिंक वो तो है ही, एंड आल्सो एनीबॉडी फॉर दैट मैटर. अगर आपको जैसे कि सचिन ने पहले भी कहा, इफ समथिंग इज टू गुड टू बी ट्रू इट्स नॉट. सो प्लीज याद रखिएगा, प्यार और पैसे के मामले में आपको मिल सकते हैं धोखे. वैलेंटाइन्स डे एंड आई वाज जस्ट लाइक वैलेंटाइन्स डे या शो ऑफ डे, जस्ट टेल मी गाइस. मतलब आई एम हियर, मतलब मैं समझती हूँ. आई एम ऑल्सो सिनिक क्योंकि मैं तो हूँ मतलब सिंगल, तो मैं देखती हूँ कि सारे पोस्ट हैं एंड दैट्स जस्ट लाइक इट्स अ हार्ड डे. इट्स नॉट अ हार्ड डे, इट्स जस्ट इरिटेटिंग. बट एनी वे, हैविंग सेड दैट, belated happy Valentine's Day to you, Sachin. And यहाँ पर हम thank you so much और आपको भी thank you. और यहाँ पर हम before we go, I just want to remind all our listeners, अगर हम आपकी ज़िंदगी में आपके Valentine you know नहीं बन सकते, तो okay,
वी आर हियर टू मेक श्योर कि आप एटलीस्ट ऐसे मामलों में धोखे नहीं खाए। देखिए मोहब्बत के मामलों में आप धोखे खा सकते हैं, लेकिन ऐसे यू नो व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी की वजह से आप ऐसे मामलों में धोखे नहीं खाएंगे, एंड दैट्स व्हाट वी आर हियर फॉर। हैविंग सेड दैट, प्लीज डोंट बिलीव एनीबॉडी हु सेज आपको फ्री लैपटॉप फ्री फोन मिलेगा आपसे। ऑफकोर्स मे बी मैं अगले हफ्ते नहीं मिलने आऊंगी, हम सोच रही हूँ कि छुट्टी पे चली जाऊँ कहीं ना कहीं, तो देखते हैं। ओके, इफ आई एम नॉट ऑन दिस पॉड नेक्स्ट वीक, मे बी द वीक आफ्टर, बट अंटिल देन प्लीज डू फॉलो सचिन कलबाग ऑन ट्विटर। एज आई सेड, सचिन कलबाग इज सचिन कलबाग ऑन ट्विटर। आई एम रोटॉक्स, ROTALKS। ये जो पॉडकास्ट है हर हफ्ते HT Smartcast की वजह से आप तक पहुंचता है, एंड प्लीज डू फॉलो देम ऑन देयर सोशल मीडिया हैंडल्स एज वेल। थैंक यू सचिन, एंड आई विल सी यू नेक्स्ट टाइम। बाय बाय। Thank you so much, Rohini. And you rock that look. Thank you. Yes. Bye-bye.